कितना चुभने लगा हूं सबको, छुरा तो नहीं हूं। अरे नहीं बेटा, तू छुरा थोड़ी है, बस ये जो तेरे बाल है ना, वो खड़े खड़े कुछ ज्यादा ही कड़े हो चुके हैं। तो फुर्सत मिले तो कटा लो कभी। और सुन, कटाने के बाद फेंकना मत, मेरे को देना, मुझे उसका ये बनाना है। Too many thoughts in my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't